विंटर आते ही कोल्ड और कफ क्यों बढ़ जाता है? ठंडी हवा हमारे नोज थ्रोट को ड्राई कर देती है, जिससे इम्यूनिटी वीक हो जाती है। विंटर में हम ज्यादा अंदर रहते हैं, जहां वायरस जल्दी स्प्रेड होता है। कम सनलाइट से विटामिन डी गिरता है और इम्यून सिस्टम स्लो हो जाता है। आयुर्वेदा के हिसाब से विंटर में कफ बढ़ता है, जिससे म्यूकस और कफ ज्यादा होता है। वार्म रहिए, हेल्दी रहिए। डेली विंटर टिप्स के लिए हमें फॉलो करिए।